सबको दिल से सलाम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ माँ मोटर से। ये गाड़ी है BS4। आज आया है हम बाहर क्योंकि ये गाड़ी स्टार्ट होता है, स्टार्ट होने के बाद साउंड कट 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 कर रहा है। तो दो दिन भैया ने चेक किया है तो नहीं हुआ, तो हम आया है, हम भी चेक करेंगे किसका। तो अभी हम स्कैनर लगा के चेक करते हैं क्या फॉल्ट कोड आता है। तो स्कैनर अभी हम लगाया, स्कैनर में कोई फॉल्ट कोड नहीं आ रहा है। तो अभी हम गाड़ी स्टार्ट करके साउंड मीटर में कोई सिंगल है, साउंड कितना थोड़ा लग रहा है। ऑफ कर और स्टार्ट करो। ये साउंड कितना ख़राब होता है गाड़ी इंजन का साउंड। अभी गाड़ी स्टार्ट किया है, लग रहा है जो इंजेक्टर सीज हो गया ऐसा लग रहा है। तो अभी फुल कंट्रोलर वाल्व का वायर चेक करेंगे, इसमें क्या वायर ठीक है ना नहीं, और इसमें वोल्टेज जो है वोल्टेज ठीक है ना नहीं वो चेक करना है। ये बल्ब लगा के ये 2-3 सेकंड रुकना पड़ता है क्योंकि ये कोई वायरिंग का प्रॉब्लम होने से ये बल्ब में दिखाई देगा। बल्ब ठीक है, इसमें वोल्टेज का कोई कमी नहीं है। चट मारो। अभी हम इंजेक्टर में सीरीज लगाया, इंजेक्टर में ओवर फेंक रहा है तेल। ओवर फेंकने से इंजेक्टर ख़राब नहीं होता है, इंजेक्टर ठीक है। तो अभी हम कैसे ये बीमार निकले, ये कौन सा पार्ट ख़राब है। तो ये बीमार निकलने का यही तरीका है, जो ये हाई प्रेशर पंप का जो पाइप है, पाइप लूज देने से, तेल फेंकने से साउंड ठीक ही रहता है, और तेल बंद होने से साउंड कट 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 मार रहा है। तो अभी ऐसे हमको पता चल रहा है जो ये हाई प्रेशर पंप ठीक है, हाई प्रेशर पंप में कोई बीमारी नहीं है। तो जो ये कॉमन रेल फिशर है, कॉमन रेल में बीमारी है, कॉमन रेल में, क्योंकि ये फिशर अच्छा से बन नहीं रहा है। तो अभी हम एक पुराना वाला कॉमन रेल फिशर लगा के अभी हम रेल फिशर खोलेंगे। रेल फिशर पुराना वाला एक लगा के देखता है रेल, क्योंकि रेल फिशर तेल का जो फिशर है, फुल का जो फिशर है, फिशर ज़्यादा दे रहा है, इसलिए साउंड कट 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 कर रहा है। ये हो गया रेल फिशर, इसको अभी खोलेंगे हम। खुल रहा है रेल फिशर। अभी खोल दिया। ये एक पुराना वाला लगा के दिखता है, इसका फिशर क्योंकि कंट्रोल नहीं कर सकता है, इसलिए कट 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 आवाज़ आ रहा है। तो एक पुराना वाला लगा के दिखता है, ये पुराना वाला लेके आया। उल्टा करो, पार्ट नंबर देखो, ये बॉस कंपनी का है। ये भी बॉस कंपनी का है, ये लगा के चेक करता है। ये रेल फिशर जो स्विच है, स्विच खराब होने से 2-3 बीमारी होता है। इसमें तो साउंड कट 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 कर रहा है, साउंड कट कट का बहुत सारा बीमारी है, बीमारी के लिए कट कट होता है। तो अभी रेल फिशर का लग रहा है, रेल फिशर का स्विच सेकेंड हैंड एक लगा के देखते हैं। मारो सेल मारो। अभी साउंड ठीक है, पुराना वाला रेल फिशर का स्विच से लगा दिया, अभी कट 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 का साउंड नहीं है। ऑफ करो, फिर से मारो, स्टार्ट मारो। अभी कोई आवाज़ नहीं है, कट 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 नहीं है। रेस करो।
करो, फिर से स्टार्ट मारो। अभी ठीक है, कोई कट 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 साउंड नहीं है। ऑफ करो। ये गाड़ी था, अभी ये गाड़ी का व्यवहार सॉल्व हो गया, क्योंकि ये रेल प्रेशर स्विच का व्यवहार था, तो अभी ठीक हो गया। अच्छा लगा, लाइक या शेयर ज़रूर करना। आइए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। थैंक यू।